आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे बच्चों। आज की डेट हमने लिखी 12/8/2020। हमारी क्लास जो है 7th है, सब्जेक्ट साइंस। और आज का हमारा टॉपिक जो है वो है वेंट्स, स्टॉर्म एंड साइक्लोन। तो इसके बाद हम देखेंगे वेंट किसे कहा जाता है। मूविंग एयर को विंड कहा जाता है। तो उससे पहले हम लिखेंगे उड़ीसा was hit by a cyclone with wind speed of 200 kilometer per hour on 18th अक्टूबर। यानी उड़ीसा जो है इस साइक्लोन की वजह से हिट हुआ और उसकी विंड स्पीड जो थी उस वक़्त वो 200 किलोमीटर पर आवर थी। और ये कब हुआ? 18 अक्टूबर को ये वाक़ा हुआ। तो द साइक्लोन्स smashed 45,000 houses, making 7 lakh people homeless। यानी ये साइक्लोन जो था इसकी वजह से 45,000 मकान जो थे वो क्या हो गए? बर्बाद हो गए। और 7 लाख लोग जो हो गए वो होमलेस हो गए। तो फिर उसके बाद क्या होता है? ऑन 29 अक्टूबर द सेम ईयर उसी साल 29 अक्टूबर को एक सेकंड साइक्लोन आया। ये सेकंड साइक्लोन विद द स्पीड, जिसकी स्पीड क्या थी? 260 किलोमीटर पर आवर हिट ओडिशा। अगेन यानी ओडिशा में सबसे पहले 18 अक्टूबर को 200 किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से साइक्लोन आया, जिसमें 45,000 मकान जो थे वो बर्बाद हो गए और 7 लाख लोग जो थे वो होमलेस हो गए। उसके बाद फिर उसी साल 29 अक्टूबर को उसी साल एक सेकंड साइक्लोन आया जिसकी स्पीड 260 किलोमीटर पर आवर थी, जिसने दोबारा ओडिशा को क्या किया? हिट किया। तो उसमें जो वाटर वेव्स की हाइट थी वो कितनी थी? 9 मीटर हाई थी। इट वाज accompanied by water waves about 9 meter high. Thousands of people lost their life. इसमें
हजारों के हिसाब से लोग जो थे वो अपनी जान खो बैठे। thousands of people lost their lives।